और बहुत लोगों का ये भी सवाल होता है कि हिकअप्स के दौरान क्या फीड करानी है कि नीड करानी है, क्या हम बच्चा रो रहा है, हिकअप्स हो रहे हैं तो फीड कराएं उसको। सो सी अगेन, अगर तो हिकअप्स हो रहे हैं और आप फीड करवाना चाहते हो बच्चे को, तो देर आर टू थिंग्स। एक, आप ऑलरेडी इरिटेबल बच्चे को जब आप फीड कराएंगे, हो सकता है वो फीड ना ले, और अगर आप ज़बरदस्ती करेंगे तो कई बार बच्चे एस्पिरेट कर जाते हैं, यानी कि सांस वाली नाली में दूध चला जाता है इंस्टेड ऑफ गोइंग इनटू द फूड पाइप, क्योंकि दोनों रास्ते पास पास हैं और बच्चा बहुत क्रैंकी है। तो कोशिश ये करें कि उस टाइम पे फीड ना कराएं, और पहले बच्चा थोड़ा शांत हो जाए, थोड़ा स्टेबल हो जाए, तभी फीड कराएं।